हेलो विद्यार्थी मित्रनो स्वागत है आप स्मार्ट अकेडमी मराठी या यूट्यूब चैनल में विद्यार्थी मित्रानों जर अपन चैनल व नवीन आल तो वीडियोला लाइक करा शेयर करा और सब्सक्राइब करा विसरू नका चला तो मित्रों वीडियोला सुरुआत करू प्रश्न पहला है उल्टा चोर डैश डैश इस कहावत को पूरा करने के लिए निम्न में से कौन सा वाक्यांश उचित है ऑप्शन नंबर एक है पुलिस थाने में गया दोन पुलिस को डांटे तीन साथियों को डांटे चार कोतवाल को डांटे तो प्रश्न प्रश्नाच उत्तर है कोतवाल को डांटे ऑप्शन क्रमांक चार प्रश्न दूसरा है निम्न शब्दों में से दिया शब्द का भेद कौन सा है ऑप्शन नंबर एक तत्सम ऑप्शन नंबर दोन तद्भव ऑप्शन नंबर तीन देशज, आणि चार विदेशी तर मित्रांनो या प्रश्नाचं उत्तर आहे ऑप्शन क्रमांक दोन तद्भव त्यानंतर मित्रांनो प्रश्न क्रमांक तीन आहे निम्न में से चंदन शब्द में किस पंचमाक्षर का परिवर्तन अनुस्वार मे है नंबर एक म नंबर दोन त्र नंबर तीन ड आणि नंबर चार न तर मित्रांनो या प्रश्नाचं उत्तर आहे ऑप्शन क्रमांक तीन ड त्यानंतर प्रश्न क्रमांक चार आहे निम्न मेसे कोणसा शब्द युक्त है नंबर एक मनुष्य नंबर दोन मानवता तीन माणूस आणि चार अमानवी तो मित्रनो या प्रश्नाच उत्तर है ऑप्शन क्रमांक दोन मानवतान मित्रों प्रश्न क्रमांक पाँच है निम्न में से विद्यालय शब्द का संधि भेद क्या है ऑप्शन नंबर एक स्वर संधि दोन व्यंजन संधि तीन इनमें से कोई नहीं चार विसर्ग संधि तो या प्रश्नच उत्तर है ऑप्शन क्रमांक एक स्वर संधि क्या मित्रांनो प्रश्न क्रमांक सहा है हर किसी के पास दोस्तों को दिखाने के लिए नई नई चीज़ें हैं। इस वाक्य का प्रकार निम्न में से क्या है तर प्रश ऑप्शन क्रमांक एक है विधानार्थक दोन है निषेधार्थक तीन है आज्ञार्थक आणि चार है प्रश्नार्थक या प्रश्नाच उत्तर आहे ऑप्शन क्रमांक एक विधा ार्थक त्यानंतर मित्रांनो प्रश्न क्रमांक आहे सात में प्रयुक्त इस विरामचिन्ह का नाम निम्न में से क्या आहे मित्रांनो या प्रश्नामध्ये एक विरामचिन्ह आपल्याला दिलेलं आहे आणि तो आपल्याला ओळखायचा आहे आणि आपल्याला खाली ऑप्शन दिलेले आहेत तर ऑप नंबर एक ऑप्शन आहे प्रश्नचिन्ह नंबर दोन विस्म बोधक चिन्ह नंबर तीन अल्प विराम चिन्ह नंबर चार है पूर्ण विरा या प्रश्नाच उत्तर है विस्मयादि बोधक चिन्ह मित्रों प्रश्न क्रमांक आठ है परिच्छेद में प्रयुक्त हरी हरी घास शब्द के विशेषण का निम्न में से कौन सा भेद है हा प्रश्न विशेषणावरती आहे आणि आपल्याला या प्रश्नावरती पण चार विशेष चार पर्याय दिलेले आहेत तर मित्रांनो ऑप्शन क्रमांक एक आहे गुणवाचक विशेषण दोन आहे परिणामवाचक परिमाणवाचक विशेषण तीन आहे संख्यावाचक विशेषण आणि चार आहे सार्वनामिक विशेषण तर मित्रांनो या प्रश्नाचं उत्तर आहे ऑप्शन क्रमांक एक गुणवाचक विशेषण त्यानंतर मित्रांनो प्रश्न क्रमांक नौ है निम्न में से जिंदगी की कहानी यहाँ सी इस पंक्ति में प्रयुक्त अलंकार कौन सा है पर्याय क्रमांक एक श्लेष दोन उपमा तीन उत्प्रेक्षा आणि चार रूपक या प्रश्नाचं उत्तर है ऑप्शन क्रमांक दोन उपमा प्रश्न क्रमांक दहा है निम्न शब्दों में से कविता में प्रयुक्त सौरभ शब्द का अर्थ क्या है तर मित्रांनो यामध्ये पण चार ऑप्शन दिलेले आहेत नंबर एक रंग दोन सुगंध तीन वसंत आणि चार कली तर मित्रांनो या प्रश्नाचं उत्तर आहे ऑप्शन क्रमांक दोन सुगंध त्यानंतर मित्रांनो प्रश्न क्रमांक आहे अकरावा निम्न मेसे कविता मे प्रयुक्त कम शब्द का विलोमार्थक शब्द क्या आहे ऑप्शन क्रमांक एक आहे अधिक दोन ज्यादा तीन अल्प आ चार सारा तो मित्रों प्रश्नाच उत्तर है ऑप्शन क्रमांक दोन ज्यादातर मित्रों प्रश्न क्रमांक बारह हुआ निम्न में से बहुत गुस्सा होना इस अर्थ का मुहावरा कौन सा है ऑप्शन क्रमांक एक दांत पीसना दोन फुलकर कुप्पा होना तीन आंखें दिखाना अन चार बात का बलगंड बनाना तर मित्रां प्रश्ना उत्तर है ऑप्शन क्रमांक एक दात पिसना मित्रों प्रश्न क्रमांक है तेरा निम्न में से बंदर और बंदरिया छलांग लगा रहे हैं इस वाक्य का विधेय क्या है ऑप्शन क्रमांक एक है लगा रहे हैं दोन बंदरिया छलांग लगा रहे हैं तीन रहे हैं और चार छलांग लगा रहे हैं तो मित्रानों प्रश्ना का उत्तर ऑप्शन क्रमांक चार छलांग लगा रहे हैं। अन्य मित्रानों प्रश्न क्रमांक चौदह वह है निम्न वाक्यों में से वो आम खाता है इस वाक्य का पूर्ण भूतकाल का वाक्य कौन सा है ऑप्शन क्रमांक एक उसने आम खाया दोन उसने आम खाया था तीन वह आम खा रहा था अन्य चार वो आम खाता था तो या प्रश्नाच उत्तर है ऑप्शन क्रमांक दोन उसने आम खाया था त्यानंतर मित्रांनो आपला शेवटचा प्रश्न है निम्न में से कौन सा वाक्य व्याकरण की दृष्टि से सही है सर ऑप्शन क्रमांक एक है पिताजी ने बाज़ार से सब्जी लाई दोन पिताजी बाज़ार से सब्जी लाए तीन पिताजी ने बाज़ार से सब्जी लाया और चार पीता जी ने बाजार में से सब्जी लाई तर मित्रांनो या प्रश्नाचं उत्तर आहे ऑप्शन क्रमांक एक बाजार से सब्जी लाई मित्रांनो जर व्हिडिओला व्हिडिओ आपल्याला आवडला असेल तर व्हिडिओला लाईक ला करा शेअर करा आणि सबस्क्राईब करायला विसरू नका थँक्यू